अरे तान्या चल ना, मूवी के लिए लेट हो रहे हैं। अरे रुक जा यार, मेरा 500 का नोट खो गया है। अरे यार क्या तान्या, तू 500 रुपए के लिए रो रही है, मैं दे दूंगी तुझे, चल। अरे यार तुम दोनों समझो, 500 रुपए की बात नहीं है। फिर उस 500 के नोट में एक लड़का नंबर लिख के गया था। लड़के का नंबर लिखा था? हट जा, हट जा। मैं ढूंढूंगी। अरे ये नहीं है, नहीं है। अरे मैं जिसको मिला उसका मैं